ये है ब्लू स्टार का स्प्लिट एसी। इसको यहाँ से निकाल कर दूसरी जगह पर लगाना है। तो इसको पंप डाउन करके नीचे उतार लेता हूँ। ये मशीन ज्यादा गंदा भी है तो इसको सर्विस भी करना है। जेट पंप लगाने के बाद इंडोर और आउटडोर को वॉश करना चालू करता हूँ। कस्टमर ने अपने ब्रांड न्यू कार में इस एसी को जहां पर लगाना था वहां लेकर चले गए और साथ में मैं भी उनके पीछे आ गया। तो एसी को लोकेशन पर पहुंचाने के बाद हम लोग आ जाते हैं कॉपर पाइप लेने। मटेरियल लाने के बाद एसी का इंस्टॉलेशन कंप्लीट कर देता हूं। ये रहा इंस्टॉलेशन होने के बाद का फाइनल लुक। न्यू कॉपर पाइप लगाने से एसी इंस्टॉलेशन का फिनिशिंग भी अच्छा आता है। एसी लगाने के बाद कस्टमर ने टीवी लगाने के लिए भी बोला तो उसको भी विदाउट चार्जेस लगा दिया।